नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं गोट फार्मिंग के स्पेशल एपिसोड में। दोस्तों, हमने हमारे पुराने वीडियो में जाना है कि किस प्रकार आप खींच तैयार करेंगे अगर आपकी बकरी दूध नहीं दे रही है, और साथ ही हमने जाना कि लगभग 100 से 150 ग्राम बॉडी वेट आप अपने बच्चों को, जो बकरी के बच्चे हैं, उनको किस प्रकार प्राप्त कर सकते हैं। उसके बारे में हमने फीड के बारे में बात की। आज हम बात करेंगे कि अगर आप मीट पर्पज़ के लिए कोई ब्रीड तैयार कर रहे हैं तो उसके लिए आप दाना किस प्रकार तैयार करेंगे। हमारे पास 2 से 3 फीड सैंपल हैं और किस प्रकार तैयार करने हैं आपको अपने घर पे, और किस प्रकार आप अपने जो बकरे हैं उनको दे सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो में और देख सकते हैं क्या है हमारे पास ये फॉर्मूले और किस प्रकार आप लगभग 100 kg का लोट एक साथ तैयार कर सकते हैं। तो हमारे पास यहाँ पे राशन के 3 फॉर्मूले हैं, अलग अलग तरह के हैं, अलग अलग क्वांटिटी के हैं। तो हम यहाँ पर लगभग 100 kg का एक लोट तैयार करेंगे हर एक फॉर्मूले से। तो सबसे पहले हम राशन 1 के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे हमें मक्का का दाना जो है वो 18 किलो के अप्रोक्स लेना पड़ेगा। धान की भूसी हम यहाँ पे लेंगे 10 kg के आसपास। तिल की खली यहाँ पे हम लेंगे 15 kg के आसपास। सरसों की खली हमें यहाँ नहीं लेनी क्योंकि हमने यहाँ पे तिल की खली पहले से ही जोड़ दी है। बाजरे का दाना हम यहाँ पे लगभग 20 किलो लेंगे। मूंगफली की खली हमें यहाँ वो भी नहीं लेनी है। गेहूं का चोकर यहाँ पे हम 5 kg लेंगे। चने की चूरी 8 kg, अरहर की चूरी 9 kg। साधारण नमक, किसी प्रकार का अपच अगर होता है तो उसे पचाने के लिए नमक का विशेष योगदान रहता है, तो लगभग 1 किलो हम यहाँ ऐड करेंगे। खनिज मिश्रण ये आपको मेडिकल स्टोर पे मिल जाएंगे, लगभग 2 किलो ऐड करेंगे। इसमें कैल्शियम और विभिन्न जो आवश्यक पोषक तत्व है वो होते हैं। और यहाँ पे हम जो क्रूड प्रोटीन है वो भी आपको अवेलेबल हो जाएगा, लगभग 15.5 kg। आपको यहाँ ये लगता होगा कि ये काफ़ी हाई रेट का जो है राशन तैयार होगा, बिल्कुल नहीं है। हम यहाँ पे तैयार कर रहे हैं स्टॉक। यहाँ पे हम तैयार कर रहे हैं 100 kg राशन, जो हमें 2 से 3 महीने सफिशियंट है। अब बात कर लेते हैं दूसरे राशन पे। ये भी लगभग हम 100 किलो के आसपास तैयार कर रहे हैं। यहाँ पे मक्का का दाना हमें 10 kg चाहिएगा। धान की भूसी 5 kg। तिल की खली यहाँ पे 17 kg और सरसों की खली यहाँ पे 10 kg। तो हमने खली के दो जो है खल है वो 2 तरह की ली है। यहाँ पे तिल की खली है और सरसों की खली है, लेकिन यहाँ पे हमने जो बाजरे का दाना वो हटा दिया है। और मूंगफली की खल हम यहाँ नहीं चाहिए। और गेहूं का चोकर 25 kg, चने की चूरी 18 kg, अरहर की चूरी 12 kg। साधारण नमक जो जितने भी राशन है उनमें ऐड करते हैं। और जो खनिज मिश्रण है वो भी हम यहाँ 2 kg के आसपास लेंगे, और क्रूड प्रोटीन है वो भी 18 kg के आसपास लेंगे। तो यहाँ पे हम जो अपने तीनों राशन है इनका टोटल करेंगे तो लगभग 100 kg के राउंड रहेगा। हो सकता है 1 किलो या 2 किलो कम ज़्यादा हो सकता है। तीसरा आसन हम तैयार करेंगे। यहाँ पे हमें मक्का का दाना लेना है 15 kg। धान की भूसी और तिल की खल हम यहाँ पे नहीं रखेंगे, इनको अवॉइड कर दिया है, हटा दिया है। सरसों की खल है यहाँ पे 10 kg। बाजरा का दाना 10 kg। मूंगफली की खल 20 kg। गेहूं का चोकर 17 किलो। चने की चूरी 15 किलो। अरहर की चूरी 10 किलो। साधारण नमक हमने 1 किलो रखा गया है। खनिज मिश्रण 2 किलो और क्रूड प्रोटीन हमने यहाँ पे रखा गया है 18 kg। तो ये 3 हमारे पास जो राशन के फॉर्मूले हैं, आपकी जो अवेलेबिलिटी है, जो चीज़ें आसानी से मिल जाए उस हिसाब से आप ये दाना तैयार करेंगे। ये दाना लगभग 100 किलो तैयार होगा। किस प्रकार आपको यूज में लेना है, किस प्रकार अपने को जानवरों को देना है, ताकि वो ईद के लिए अगर आप बकरे तैयार कर रहे हैं या मीट पर्पज़ के लिए आप बकरे तैयार कर रहे हैं तो अच्छा बॉडी वेट ले सके। हमारा यही मकसद है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो हमारे जो फॉर्मूले हैं उनसे। आप जो भी ये फॉर्मूले देख रहे हैं आप स्क्रीन को रोक के नोट डाउन कर लेंगे, उसी हिसाब से आप अपना जो है दाना तैयार करेंगे। तो बात कर लेते हैं जो स्टॉक हमने 100 kg तैयार किया है वो किस प्रकार देना है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं, आपको पता लग जाएगा देखने से कि हम लगभग अगर 1 किलो हम अगर दाना तैयार कर रहे हैं, सूखा दाना तैयार कर रहे हैं, तो जो हमने स्टॉक बनाया है उसका लगभग 400 ग्राम ही हमारे उपयोग में आएगा। बाकी चीज़ें आपको अन्य मिलानी पड़ेगी। अगर आपको अच्छी मसल्स डेवलप करवानी है, अपने बकरों को अच्छा बॉडी वेट गेन करवाना, तो उसके लिए तो अधिक मांस उत्पादन के उद्देश्य से उपरोक्त तीनों ही राशन बच्चों के लिए उपयोगी हैं। इस स्थिति में दाने और चारे का अनुपात है वो यहाँ बताया गया है। यहाँ पे जो दाना हमने जो तैयार किया है, स्टॉक तैयार किया है, उस दाने के बारे में जिक्र हो रहा है। वो लगभग अगर आप 1 किलो तैयार कर रहे हैं एक बकरे के लिए तो वहाँ पे आपको 400 ग्राम ही मिलाना है, और जो 600 ग्राम है वो आपको शुष्क पदार्थ मिलाने, शुष्क चारा मिलाना है, जिससे बच्चों की अधिकतम वृद्धि प्राप्त होगी। तो अब आपके जहन में आएगा शुष्क जो पदार्थ है वो क्या होंगे, तो चलिए उसके बारे में भी हम बात कर लेते हैं।
अब यहाँ पे एक बात है, ऐसा कुछ नहीं है कि आपको दाने ही देने हैं, आप हरा भी दे सकते हैं। हरे में आप क्या क्या दे सकते हैं, घास है, बरसीम है, रिजका है, मक्का है, जौ है, पेड़ों की पत्तियां हैं आदि को हरे के रूप में, तथा अरहर, चना, जई, ये हमने 3-4 चीजें नोट की है। बाकी आपको पता होगा कि भूसे को शुष्क चारे के रूप में 3 माह की उम्र के उपरांत दिया जा सकता है। तो यहाँ पे जो हमने शुष्क चारा जो 600 ग्राम की बात की थी, तो आप ये मिला के लगभग 1 किलो फीड तैयार करेंगे। और अपने जो बकरे हैं जिनको बॉडी वेट गेन करवाना है, जिनको अपना तैयार करना है ईद के लिए या फिर अन्य किसी पर्पज के लिए तैयार करने हैं, मसल ग्रो करवानी है, तो आप ये दे सकते हैं। बच्चों की उचित वृद्धि के लिए शुष्क व हरे चारे का अनुपात 2:1 का रखा जाना है। तो यहाँ पे अगर आप जो शुष्क चारा हमने 1 किलो बनाया, तो वहाँ पे लगभग आपको आधा किलो तो हरा चारा भी साथ में देना होगा, ताकि वो पच सके इजीली, किसी प्रकार का कॉन्स्टिपेशन ना हो। और पानी भी आपको बराबर मात्रा में पिलाना पड़ेगा। तो हमारा यह दूसरा एपिसोड था जो फीड से जुड़ा हुआ है आपकी गोट फार्मिंग से। हमारा तीसरा एपिसोड जल्द ही आएगा, वहाँ हम बात करेंगे कि अगर किसी बकरी के और जो 2 से अधिक बच्चे लेके आती है और उसके दुग्ध की आपूर्ति नहीं होती है, तो आपको वो दुग्ध किस प्रकार बनाना है। अपने घर से आप दूध बना सकते हैं और बच्चों को पिला सकते हैं। बहुत बार ये होता है कि वहाँ पे दूध की कमी के कारण बच्चों की मोर्टिलिटी होती है, तो हम उसको घटा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करके बताएं कि आपको हमारी जो ये गोट फार्मिंग की जो सीरीज़ है वो कैसी लगी। अन्य किसी प्रकार की जानकारी के लिए भी आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर, बाय बाय।